नमस्कार दोस्तों, ये देखो भाई, ये है ब्रह्मी का पौधा। जिनको सांस की बीमारी है, दमे की है, या फेफड़े में कोई दिक्कत है, उसके लिए आपको करना क्या है, ये पौधा उखाड़ लेना है। उखाड़ के इसे अच्छी तरह साफ कर लेना है और फिर काट के इसको बीच से काट के गर्म पानी में इसे 2 मिनट के लिए रख के छोड़ दो। जो इसके परजीवी है वे मर जाए इसके। फिर कूटना है अच्छी तरह कूटना है। कूट के इसका रस निकाले, कपड़ छान करे और उनको दीजिए वह जिनको सांस की बीमारी है, दमे की है, फेफड़ों की कमी है, अल्सर है, उन लोगों को। भाई देखिए, ये है ब्रह्मी। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।